अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली अफसर और आपको इस वीडियो में खुश आमदीद कहता हूं। ज़रा तसव्वुर करें, आप रात के सन्नाटे में सोना चाहते हैं लेकिन आपके कानों के अंदर एक ऐसा शोर बरपा है जो आपको एक लम्हे के लिए भी चैन नहीं लेने दे रहा। कभी सीटी की तीखी आवाज़, कभी बादलों की गरज और कभी झिंगरों की आवाज़ें। आप जब बाहर देखते हैं तो हर तरफ खामोशी है, लेकिन आपके सर के अंदर एक रेडियो स्टेशन चल रहा है जिसकी फ्रिक्वेंसी आपके कंट्रोल में नहीं है। तिब्बी दुनिया में इसे टेनाइटिस कहा जाता है। ये कोई मामूली मसला नहीं है, ये इंसान को चिड़चिड़ा, डिप्रेशन का मरीज और बाज़ औक़ात खुदकुशी के ख़्यालात तक ले जाता है। लोग डॉक्टरों के चक्कर काटते हैं और इन्हें जवाब मिलता है कि इसका कोई इलाज नहीं, इसे बर्दाश्त करना सीखें। लेकिन मैं आज आपको बताऊंगा कि ये बात 100% गलत है। होम्योपैथी में ऐसी नायाब अद्वियात मौजूद हैं जो न सिर्फ इस शोर को कम करती हैं बल्कि इसे हमेशा के लिए ख़त्म भी कर सकती हैं। आज की ये वीडियो आपकी ज़िंदगी की सबसे अहम वीडियो साबित हो सकती है। हमारे कान के अंदर एक बहुत पेचीदा निज़ाम है। जब आवाज़ की लहरें कान में दाखिल होती हैं तो वो एक फ्लूइड से भरे हुए हिस्से कोक्लिया में जाती हैं। इसके अंदर हज़ारों खुर्दबीनी बाल नुमा खुलियात मौजूद हैं। जब ये खुलियात टूट जाते हैं या झुक जाते हैं तो ये मुस्तकिल तौर पर दिमाग को बरकी सिग्नल भेजना शुरू कर देते हैं, चाहे बाहर से कोई आवाज़ ना आ रही हो। इसे हम फैंटम साउंड भी कहते हैं। टेनाइटिस की दो अकसाम हैं। पहली है सब्जेक्टिव टेनाइटिस, जो सिर्फ आपको सुनाई देता है। ये 95% केसेस में होता है। दूसरा है सब्जेक्टिव टेनाइटिस, जो डॉक्टर भी स्टेथोस्कोप के जरिए सुन सकता है। ये रगों के मिसाइल की वजह से होता है। दोस्तों, इलाज तब तक कामयाब नहीं होता जब तक आपको अपनी वजह मालूम ना हो। अगर आपने जवानी में बहुत तेज़ मौसीकी सुनी है या आपका काम शोर वाली जगह पर है तो ये तकलीफ आपको हो सकती है। इसके साथ एस्पिरिन, मखसूस एंटीबायोटिक्स और कैंसर की अद्वियात टेनाइटिस पैदा कर सकती हैं। जबड़े की हड्डी का मसला भी कानों में आवाज़ें पैदा करता है। कान के अंदरूनी दबाव का बढ़ जाना भी इसमें अहम किरदार अदा करता है। नाज़रीन, गर्दन की हड्डियों में खराबी से खून की गर्दिश मुतासर होती है और कानों में सीटियाँ बजने लगती हैं। अब चलते हैं उन अद्वियात की तरफ जो इस बीमारी से मुकम्मल निजात दिला सकती हैं। ये अद्वियात किसी भी अच्छे होम्योपैथिक स्टोर से बआसानी मिल सकती हैं। दोस्तों, होम्योपैथिक अद्वियात सिर्फ इलामात की बुनियाद पर ही इस्तेमाल करनी चाहिए। इसलिए जो दुआ आपको बताई जाए उसकी इलामात को गौर से सुनिए। जिस दुआ की इलामात आप में मौजूद हों सिर्फ वही दुआ इस्तेमाल करें, इससे आपको बेहतरीन रिजल्ट्स मिलेंगे। पहली मेडिसिन है चिनिनम सल्फ 30। अगर आवाज़ें बहुत बुलंद हों, घंटियों जैसी हों और साथ में चक्कर भी आएँ तो ये दवा टेनाइटिस की शहंशाह दवा कहलाती है। ये उन लोगों के लिए बेहतरीन है जिन्हें मलेरिया रहा हो, जिन्होंने बहुत एंटीबायोटिक्स इस्तेमाल किए हों। इन इलामात में इस दवा के 10-10 कतरे आधे कप पानी में मिलाकर दिन में 3 मरतबा इस्तेमाल करने से बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। दूसरी मेडिसिन है चीनोपोडियम 30। ये एक बहुत ही खास दवा है। इसकी अलामात ये हैं कि मरीज को इंसानों की आवाज़ें तो कम सुनाई देती हैं लेकिन मशीन का शोर बहुत वाज़ेह और तकलीफदेह लगता है। ये कान के असाब को रीसेट करती है। इस तरह की अलामात में इस दवा के 10-10 कतरे आधे कप पानी में मिलाकर दिन में 3 मरतबा इस्तेमाल करने से बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। तीसरी मेडिसिन है कालीम्योर 6x। अगर टेनाइटिस की वजह से कान के पर्दे के पीछे रेशा या बलगम का जमा होना है तो कालीम्योर से बेहतरीन कोई दवा नहीं है। ये दवा बंद ट्यूब को खोलती है और दबाव कम करती है। इन इलामात में इस दवा की 5-5 गोलियां दिन में 3 मरतबा इस्तेमाल करने से अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। चौथी मेडिसिन है ग्रेफाइटिस 30। अगर आपको ऐसा लगे कि शोर उस वक्त कम हो जाता है जब आप किसी शोर वाली जगह जैसे ट्रेन या बस में होते हैं तो ग्रेफाइटिस आपकी दवा है। इसमें कान के अंदर खुश्की और खारिश भी हो सकती है। ऐसी सूरत में दवा के 10 कतरे आधे कप पानी में मिलाकर दिन में 3 बार इस्तेमाल करें। पांचवी मेडिसिन है सिलिसाइलिक एसिड 30। अगर शोर दहाड़ने जैसा हो और आपको ऐसा लगे कि सर में खून का दबाव बहुत ज़्यादा है तो ये दवा फौरी असर करती है। ऐसी सूरत में इस दवा के 10-10 कतरे आधे कप पानी में मिलाकर दिन में 3 मरतबा इस्तेमाल करने से बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। छठी मेडिसिन है कार्बोनियम सल्फ 30। ये उन लोगों के लिए है जिनका टेनाइटिस बहुत पुराना हो और अब उन्हें सुनने में भी बहुत मुश्किल पेश आ रही हो। ये समात के सेल्स की मरम्मत करती है। इस तरह की अलामात में इस दवा के 10-10 कतरे आधे कप पानी में मिलाकर दिन में 3 मरतबा इस्तेमाल करने से बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। सातवीं मेडिसिन है ब्राइटा कार्ब 200। बुजुर्ग अफराद के लिए बेहतरीन दवा है। जब उम्र बढ़ने के साथ साथ कान की रगें कमज़ोर हो जाएं और सुनाई देना कम हो जाए तो ब्राइटा कार्ब असाबी टॉनिक का काम करती है। इस तरह की अलामात में इस दवा के 10 कतरे आधे कप पानी में मिलाकर
صبح ایک بار استعمال کرنے سے بہت اچھے ریزلٹس ملتے ہیں۔ آٹھویں میڈیسن ہے لیکسس 200۔ اگر آپ کو بائیں کان میں آوازیں زیادہ آئیں اور آپ کو گلے میں بھی کوئی تنگی محسوس ہو تو لیکسس کی ایک ہفتہ وار خوراک جادو کا اثر دکھاتی ہے۔ اس دوا کے 10 قطرے آدھے کپ پانی میں ملا کر رات سوتے وقت ایک بار استعمال کرنے سے بہت اچھے ریزلٹس ملتے ہیں۔ نویں میڈیسن ہے لائکوپوڈیم 200۔ اگر مسئلہ دائیں کان میں ہو اور آپ کو گیس یا معدے کے مسائل بھی ہوں تو لائکوپوڈیم آپ کا حل ہے۔ اس طرح کی علامات میں اس دوا کے 10 قطرے آدھے کپ پانی میں ملا کر صبح ایک بار استعمال کریں۔ 10ویں میڈیسن ہے نیٹرم سیلیسیلک۔ یہ دوا ان لوگوں کے لیے مخصوص ہے جن کا ٹینائٹس بلڈ پریشر بڑھنے کی وجہ سے ہوتا ہے۔ یہ خون کی گردش کو متوازن کرتی ہے۔ ایسی صورت میں اس دوا کے 10 قطرے آدھے کپ پانی میں ملا کر دن میں 3 بار استعمال کرنے سے بہت اچھے ریزلٹس ملتے ہیں۔ دوستو اب میں آپ سے ایک کامیاب کیس شیئر کرتا ہوں۔ ایک مریض جن کی عمر 46 سال ہے اور ان کو ہر وقت کانوں میں ایسی آوازیں آتی تھیں جیسے کوئی پریشر کوکر کی سیٹی بج رہی ہو۔ اس آواز کی وجہ سے وہ رات کو سو نہیں پاتے تھے اور ذہنی طور پر بہت پریشان رہنے لگے تھے۔ انہوں نے بہت سے علاج کروائے لیکن کوئی خاص فرق نہیں پڑا۔ ان کے کانوں میں بھاری پن رہتا تھا اور کبھی کبھی چکر بھی آتے تھے۔ مریض کی علامات کو دیکھتے ہوئے انہیں چینینم سلف، سیلیسیلک ایسڈ اور گریفائٹس استعمال کروائی گئیں۔ پہلے مہینے میں مریض نے بتایا کہ آواز کی شدت میں 30% کمی آئی ہے اور اب وہ رات کو تھوڑا بہتر سو سکتے ہیں۔ دوسرے مہینے میں کانوں کا بھاری پن اور چکر مکمل طور پر ختم ہو گئے۔ آوازیں اب صرف کبھی کبھار سنائی دینے لگیں۔ تیسرے مہینے میں مسلسل علاج اور پرہیز کے بعد مریض کا ٹینائٹس مکمل طور پر ٹھیک ہو گیا اور اب ایک نارمل زندگی گزار رہے ہیں۔ ناظرین، اس کیس کے پیچھے کامیابی کی وجوہات میں مریض کی مستقل مزاجی بھی بہت اہم پائی گئی۔ مریض نے دوائی کا ایک دن بھی ناغہ نہیں کیا۔ انہوں نے کافی تمباکو نوشی اور تیز آوازوں سے پرہیز کیا اور اس کی علامات مکمل طور پر ٹھیک ہو گئیں۔ دوستو، ٹینائٹس کا علاج صبر مانگتا ہے۔ اگر آپ بھی علاج شروع کرنا چاہتے ہیں تو کم از کم 2 سے 3 ماہ کا ذہن بنا کر شروع کریں۔ دوستو، ٹینائٹس کا آدھا علاج آپ کے دماغ میں ہے۔ اپنے دماغ کو سکھائیں کہ وہ اس آواز کو نظر انداز کرے۔ سوتے وقت پنکھے کی آواز یا ہلکی بارش کی آواز سنیں تاکہ آپ کا دماغ ان آوازوں پر توجہ نہ دے۔ نمک کا استعمال کم کر دیں کیونکہ نمک خون کا دباؤ بڑھا کر شور کو تیز کرتا ہے۔ ٹینائٹس کوئی عمر بھر کی سزا نہیں ہے۔ صحیح ہومیوپیتھک دوا اور تھوڑے سے صبر کے ساتھ آپ دوبارہ خاموشی کا لطف اٹھا سکتے ہیں۔ یاد رکھیں، ہومیوپیتھی میں ہر مریض کی دوا مختلف ہو سکتی ہے، اس لیے اپنی علامات کمنٹس میں لکھیں تاکہ میں آپ کو بہتر مشورہ دے سکوں۔ دوستو، اگر آپ کو اس ویڈیو سے تھوڑی سی بھی امید ملی ہے تو اسے لائک کریں اور ان لوگوں کے ساتھ شیئر کریں جو اس تکلیف کی وجہ سے راتوں کو سو نہیں پاتے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو ایسی ہی مستند طبی معلومات ملتی رہیں۔ اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں کیونکہ تندرستی ہی اصل دولت ہے۔ اللہ حافظ۔